क्या आप भी अपनी सर्दी खांसी ज़ुकाम से परेशान हैं, आपको किसी भी चीज़ से आराम नहीं मिल रहा है, तो इन नुस्ख़ों को अपनाएं। इससे आपका सर्दी ज़ुकाम मिनटों में दूर हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, 10 तुलसी के पत्ते लेने हैं, 5 काली मिर्च को पानी में मिलाकर चाय की भांति इनको उबालना है। फिर इसमें थोड़ा-सा गुड़ और सेंधा नमक डालकर पीना चाहिए। इससे ज़ुकाम में लाभ मिलता है। दूसरा, कपूर की पोटली बनाकर नाक से सूंघने से बंद नाक भी खुल जाती है। तीसरा, जब तक कि सर्दी ज़ुकाम आपका ठीक ना हो जाए, सुबह शाम अदरक के साथ शहद चूसने के आराम रहेगा। चौथा है, पानी में 5 अंजीर को डालकर उबाल लें और इसे छानकर इस पानी को गरम-गरम सुबह शाम पीने से ज़ुकाम में लाभ मिलेगा।